सारी जिंदगी घूम ली जन्नत की तलाश में, तलाश तुरंत खत्म हो जाती अगर दो पल बैठ जाता तू अपने माँ बाप के पास में। वजूद नहीं मेरा अकेले अपने आप का, मैं कितना भी बड़ा बन जाऊं शुक्रगुजार हूं मैं अपने माँ बाप का। अपने कदमों पर चलना भी सीखा जिन्होंने सहारे लिए, आज वो बच्चे भी अपने माँ बाप से पूछते हैं आखिर किया ही क्या है तुमने हमारे लिए। कोई फायदा नहीं चार धाम पूजा पाठ और जाप से अगर तुम प्यार नहीं कर सकते अपने माँ बाप से। विचित्र विडंबना है कि माँ बाप की जिंदगी गुजर जाती है बेटे की लाइफ बनाने में और बेटा स्टेटस लिखता है माय वाइफ इज माय लाइफ। बूढ़े माँ बाप की आंखें घर का वैभव देखकर नहीं परिवार की एकता देखकर खुश होती है। चाहे लाख कर लो तुम पूजा और तीर्थ करो हजार, मगर माँ बाप को ठुकराया तो सब कुछ है बेकार। सब कुछ मिल जाता है दुनिया में मगर याद रखना कि बस माँ बाप नहीं मिलते, मुरझा के जो गिर जाएं एक बार डाली से ये ऐसे फूल हैं जो दोबारा नहीं खिलते। माँ बाप के पास बैठने के दो फायदे हैं, पहला आप कभी बड़े नहीं होते और दूसरा माँ बाप कभी बूढ़े नहीं होते। माँ बाप के हाथ पकड़ कर रखिए, यकीन मानिए लोगों के पांव पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। करो दिल से सजदा तो इबादत बनेगी, माँ बाप की सेवा अमानत बनेगी। खुलेगा जब तुम्हारे गुनाहों का खाता तो माँ बाप की सेवा जमानत बनेगी। चाहे जितना भी आजमा लो दुनिया को, माँ बाप के सिवा सारी दुनिया कोरी है। चाहे जितना भी संगीत सुन लो, सबसे सुरीली माँ की लोरी है। जिंदगी में ऊपर वाले से इतना जरूर मांग लेना कि माँ के बिना कोई घर ना हो और कोई माँ बेघर ना हो। बंद किस्मत के लिए कोई ताली नहीं होती, सुखी उम्मीदों की कोई डाली नहीं होती। जो झुक जाए माँ बाप के चरणों में उसकी झोली कभी खाली नहीं होती। चिरागे फिकर यकीनन बुझा के सोते हैं मगर नसीब की शाम जला के सोते हैं। वो रोज ख्वाब में जन्नत देखते हैं जो अपने माँ बाप के पैर दबा के सोते हैं।